While I was in, when I was flying back, I was asking the Lord, what do you want me to preach on the Sunday? और जब मैं वापस लौट रहा था भारत से तो मैं हवाई जहाज में पूछ रहा था परमेश्वर मैं क्या रविवार को प्रचार करूं? As a pastor, my job is every Sunday finishes, then I think of next Sunday. और जब पासबान होने के नाते एक संदेश खत्म होता है तो मैं दूसरे संदेश के बारे में सोचता हूं. What is next message to preach? और दूसरा संदेश क्या है जो मैं प्रचार कर सकूं? And you know, and suddenly the Lord, I was reading a scripture, and the Lord said to me, teach people how to fall in love with Jesus again. और जब मैं वचनों को पढ़ रहा था तो मैं को प्रभु ने कहा कि लोगों को सिखा कि परमेश्वर यीशु के साथ कैसे वो प्रेम में पड़ सके you know sometimes we can be Christian and know somebody and we now I met Alice years ago and but then you got to keep the loving love relationship back again and again और जब मसीह होने के नाते हम कई सालों से मसीह थे परंतु जैसे मैं एलिस से मैं शादी किया हर साल मैं और हर समय मैं प्यार करते रहे see our time as a family was a very good timing because we felt so refreshed and so renewed in my thinking because everything just shifted aur ek parivar hone ke nate hum bahut hi ek acha samay bitaye kyunki hum apne aap mein nayapan ko mehsoos kar rahe the aur taazgi ko mehsoos kar rahe the and really appreciated what god has given to us aur hum bahut hi usko sarhate hain jo parmeshwar ne hame diya hai hallelujah amen and you know when you come back home you realize how blessed you are because you live in a beautiful country aur jab aap ghar wapas laut ke aate ho to aap itne aashishit hota hai aapko ehsaas hota hai the fresh water the fresh air you say oh thank god taza hawa taza pani aur aap bolte dhanyawad beautiful scene amen amen so we need to be thanking god for everything aur isliye hame parmeshwar ko dhanyawad dena hona chahiye I heard a story about a little boy aur main kahani suna ek chote bacche ke bare mein he said dad how big is god aur usne apne पिता से पूछा परमेश्वर कितना बड़ा है पिता? और उसके पिता ने उसको घर से बाहर निकाला son, look at that plane. और उसको कहा कि बेटा वो हवाई जहाज को देख See that plane? उस हवाई जहाज को that देख रहा big is God. उतना बड़ा परमेश्वर He said, Dad, they're so small. वो तो बहुत छोटा दिख रहा है So the next day, दूसरे दिन Dad took him to the airport. उसको हवाई अड्डा ले गया I said, son, see the plane. अब देख हवाई जहाज को That's so big. अरे ये तो बहुत बड़ा है पिता। I've never seen such a big plane. इतना बड़ा मैंने नहीं देखा कभी भी हवाई जहाज said, son, और उसने कहा बेटा सेम वे उसी प्रकार God is so big. परमेश्वर बहुत बड़ा है Dependent where you are. ये मायने रखता आप कहां से देख रहे हो If you come closer to him, यदि तुम उसके नजदीक आओगे you will see God big. तुम परमेश्वर को बड़ा देखोगे If you keep him away, यदि तुम दूर से देखोगे he's small to you. वो छोटा है तुम्हारे Every one of us हर एक लोग यहाँ पर have a different understanding about God. एक अलग समझ है परमेश्वर के And बारे we treat God differently. और हम उसको उसको अलग बदलाव करते हैं we connect with him in different ways. हम उससे जुड़ते अलग प्रकार से हैं The way we see him is the way we will connect with him aur jis prakar hum use dekhte hain us prakar se hum jud jate hain your perception about god is very important aapki soch parmeshwar ke liye bahut hi mahatvapurn hai if you have a right kind of thinking about god yadi parmeshwar ki sahi samajh hai parmeshwar ke liye then you will have a blessed life to aapko ek aashishit jeevan hogi but when you have a wrong kind of thinking parantu galat samajh parmeshwar ke liye hai you will not be able to connect in the way god wants you to aap parmeshwar se jud nahi payenge jis prakar aap judna chahte hain hallelujah hallelujah see we all have a different understanding about god हम हर लोग के पास एक अलग समझ है परमेश्वर सो हाउ डू वी रियली अंडरस्टैंड गॉड हम कैसे परमेश्वर को समझ सकते हैं हाउ डू वी नो हु गॉड इज हम कैसे जान जाए कि परमेश्वर कौन है द बेस्ट वे टू लुक गॉड सबसे उत्तम तरीका है इज इन दिस सीजन ऑफ क्रिसमस ये महीना है जो क्रिसमस का है जीसस बिकमिंग मैन यीशु मसीह मनुष्य बन जाता है हालेलुया हालेलुया हाउ मेनी एक्साइटेड अबाउट क्रिसमस कितने लोग उत्साहित हैं इस क्रिसमस के लिए बड़े दिन के लिए सम ऑफ यू आर क्राइंग बिकॉज़ यू गॉट टू पे द बिल्स कई लोग यहां रो रहे हैं कि आपको बिल्स देने हैं बट आई लव क्रिसमस बिकॉज़ इट रिमाइंड्स मी ऑफ गॉड बिकमिंग मैन और मुझे बड़ा दिन का त्यौहार अच्छा लगता है क्योंकि इसमें मेरे को याद दिलाता है कि परमेश्वर कैसे मनुष्य बन गया इट इज रिमाइंडिंग दैट जीसस बिकेम मैन फॉर मी और ये याद दिलाता है कि यीशु मसीह मेरे लिए मनुष्य बन गया हाउ मेनी आर हैप्पी दैट गॉड बिकेम मैन फॉर यू कितने लोग खुश है कि परमेश्वर आपके लिए मनुष्य बन जाते हैं He's not someone far वो कोई दूर नहीं है He came to his own वो अपने लोग के पास आए lived among the man और मनुष्य के बीच में रहे and he connected with man और मनुष्य लोग से उन्होंने ताल्लुक रखा so to understand god और इसलिए परमेश्वर को समझने के लिए इट इज इंपॉर्टेंट दैट वी नो हु जीसस इज ये महत्वपूर्ण है कि हम जान जाए यीशु कौन है सो दिस मॉर्निंग आई वांट टू टॉक टू यू फ्रॉम द बुक ऑफ हिब्रूज द सेकंड चैप्टर और आज की सुबह मैं आपसे बात करना चाहूंगा इब्रानियों की पुस्तक उसका दूसरा अध्याय वर्स 14 और उसका 14वां वचन लेट्स लुक इनटू दैट स्क्रिप्चर आइए उस वचन को हम देखें लुक एट हु गॉड इज हु जीसस इज ये देखिए कि यीशु कौन है यू नो वी नो जीसस इज गॉड हम जानते यीशु खुदा है एंड जीसस इज अ हीलर
और यीशु मसीह चंगाई देता है और वो शिक्षक है he is a miracle worker और वो चमत्कार करने वाला है he is a wonder worker और वो अद्भुत करने वाला है how many believe jesus is a good god कितने लोग विश्वास करते हैं यीशु मसीह का अच्छा खुदा है how many really believe that he is a wonderful god और वो एक महान खुदा है if he is a good god यदि वो एक अच्छा खुदा है then we must understand how awesome he is to know तो हमें ये सच को समझना है कि कितना अच्छा है वो इस बात को समझे he said in as much as then the children have partakers of the flesh and the blood he himself likewise shared in the same and through the death he might destroy him who has the power of death and that is the devil aur jitin usme se unke bacche ne uske sharir mein hissa liya aur khoon mein वैसा ही वो अपने सात उर्जनों ने बांटा ताकि उसके मृत्यु में वो नाश ना हो परंतु उनको वो सामर्थ मृत्यु का ताकि वो शैतान से लड़ सके I want you to read that in NLT translation because it gives a much better understanding और मैं आपको चाहता हूं कि ये दूसरे ट्रांसलेशन में पढ़े ताकि आपको वो समझ मिले He said, because God's children are human beings क्योंकि परमेश्वर के बच्चे मनुष्य हैं made of flesh and blood मांस और लहू से बनाए गए हैं द सन जीसस आल्सो बिकेम फ्लश और यीशु बेटा वो भी मांस बनाया गया आमेन आमेन जीसस द सन बिकेम द ब्लड द फ्लश एंड द ब्लड यीशु मसीह बेटा वहां पर मांस और लहू बन गया फॉर ओनली एज अ ह्यूमन बीइंग कुड ही डाई और केवल एक मनुष्य की तरह वो मरा And only by dying, he could break the power of the devil. और वो उसके मृत्यु से उसने शैतान की शक्ति को तोड़ा. And who had the power of death? जिसके पास मृत्यु की सामर्थ्य. Hallelujah. Hallelujah. You guys are not excited. Say hallelujah. Hallelujah. Man, the Jesus that you have has the power over death. वो यीशु जो आपके पास है उसके ऊपर उसके पास सामर्थ्य है मृत्यु के ऊपर भी हालेलुया हालेलुया सी दैट्स व्हाई यू शुड नॉट बी अफ्रेड ऑफ डेथ और इसलिए आपको मृत्यु से डरने की जरूरत नहीं है एनी क्रिश्चियन इज अफ्रेड ऑफ डेथ कोई भी मसीह यदि डर से मृत्यु से डरता है दैट मींस नॉट रेडी टू मीट हिज मेकर तो वो ये तैयार नहीं है कि वो अपने सृष्टिकर्ता से मिले ही डजंट अंडरस्टैंड दैट जीसस हैज द पावर ओवर डेथ वो नहीं जानता कि यीशु मसीह के पास सामर्थ्य है मृत्यु के ऊपर भी हालेलुया हालेलुया सो इवन लुक एंड दिस इज हाउ ही बिकेम flesh and blood aur hum ye dekhte hain kaise yeshu masih sharir maas aur lahu ban gaye you know right now in india there's election going on aur abhi in bharat mein election chal rahe hain so the local mps will dress up in different clothes aur jo wahan par vidhayak hai wahan par alag alag kapdon mein pehante hain to get the vote of the people ताकि वो लोगों का वो वोट मिल सके उनको so they will go to the factories aur wahan wo karkhanon mein jayenge and they will dress up like a factory worker और वो कारखाने में जैसे कपड़े पहनते वैसे पहनेंगे and they will say we understand your pain और वो कहेंगे कि हम आपका दर्द समझते हैं you guys work so long hours and you're not getting well paid आप बहुत समय यहां पर काम करते हैं परंतु आपको तनख्वाह नहीं मिलती if you select me I will take care of you need यदि तुम मुझे वोट दोगे तो मैं तुम्हारा सारा जरूरत पूरा कर दूंगा so these people will go all these factories and try to get people support और ये कारखानों में जाकर उनके लोगों का वहां पर वोट मांगेंगे the next day they will dress up in suit and boot दूसरे दिन वहां पर सूट और बूट पहन लेंगे and they will go to the office workers like bankers and all these places और फिर वो दफ्तरों में जाएंगे बैंक जैसे और business communities they'll go और व्यवसाय के समुदाय में जाएंगे we know you guys are paying heavy taxes और हम जानते हैं कि तुम बहुत ज्यादा टैक्स पटा रहे हो we will help you if you vote me और हम तुम्हें सहायता करेंगे यदि तुम मुझे वोट दोगे and what they're trying to do is they're becoming like them to connect with them वो क्या कर रहे हैं वैसे ही वो पालन वो कर रहे हैं ताकि उनसे जुड़ सके देन समटाइम दे विल गो टू द लिटिल चिल्ड्रन एंड स्कूल्स एंड दे विल हग द चिल्ड्रन और फिर वो स्कूलों में जाएंगे शिक्षालयों में जाएंगे और बच्चों से जुड़ेंगे व्हाट आर दे ट्राइंग टू डू दे आर ट्राइंग टू टेल द वर्ल्ड दैट वी अंडरस्टैंड यू एंड वी वांट टू कनेक्ट यू वो बोलना ये चाह रहे हैं कि हम आपको समझते हैं और हम आपसे जुड़ना चाहते हैं बट दैट इज द बिगेस्ट लाई परंतु सबसे बड़ा झूठ है They are not there to really help you. वो वहाँ पर सहायता करने के लिए नहीं They want their benefit. वो चाहते हैं कि उनका खुद का लाभ हो. But when God came to earth, परंतु जब परमेश्वर इस जगत में आए, He didn't come so for His benefit. वो अपने लाभ के लिए नहीं आए. He came because He wanted to see you really connected with. वो चाहते थे कि आप उनसे जुड़ सके. He really wanted to come and connect with you. वो चाहते थे कि सचमुच में आए और आपसे जुड़ जाए अंडरस्टैंड हाउ यू फील
आप समझिए बात को आप कैसे महसूस करते हैं so that he can understand your pain ताकि वो आपका दर्द समझ सके understand your sufferings आपके पीड़ाओं को समझ सके hallelujah hallelujah look at verse 17 of this chapter 17 वचन को हम देखेंगे therefore in all things इसलिए इस सब बातों में he had made him like his brethren वो अपने भाइयों के समान बना that he might be merciful and faithful high priest ताकि वो एक दयालु महान याजक बन सके In pertaining to things to God and to make propitiation for the sin of the people. ताकि वो परमेश्वर के लिए और लोगों के वहाँ पर पाप के लिए वहाँ पर रह सके. For he himself has been suffered being tempted and able to aid those who are tempted. और वो भी वहाँ पर पीड़ा उठाया जब उसकी परीक्षा हुई और वो उन लोग को बचा सकता है जो परीक्षा में हैं। I want to look at this verse closely. और ये वचन को आप ध्यान से देखिएगा। Look at verse 18, 17 again. 17वां वचन को हम देखेंगे। In all things. सब बातों में। Say together in all things. In all things. Say it again, all things. In all things. Jesus in all things understands. He said, hey, I understand in all things about you. और यीशु मसीह कहना चाह रहे कि सभी बातों में मैं तुम्हें समझता हूँ. Hallelujah. Hallelujah. In your family life. तुम्हारे पारिवारिक जीवन में. In your single life. तुम्हारे अकेले जीवन में. In your marriage life. तुम्हारे शादीशुदा जीवन में. In your relationship life. तुम्हारे रिश्ते के जीवन में. In your business life. तुम्हारे व्यवसाय के जीवन में. He said, I in all things I have been made like his brother, like you, like me, like you. और सब चीजों में मैं अपने भाई के समान बन गया हूँ। Hallelujah. Hallelujah. Can you think of the Creator becoming the creation? क्या आप ये बात को सोच सकते हैं? सृष्टिकर्ता सृष्टि बन जाता है। This big, great, mighty God becomes an earth. ये महान परमेश्वर वहाँ पर सृष्टि बन जाता है। Now I want you to think about like just say, imagine you how many if I ask you how many you would like to become an ant. मैं आपसे पूछूंगा कितने लोग यहाँ पर चींटी बनना चाहेंगे? Like some people believe, you know, when you die, you'll become different things. और कई ये धारण हैं कि हम जब हम हमारी मृत्यु होती है तो हम अलग-अलग पशु को हम वो लेते हैं. None of you want to become mosquitoes. कोई मच्छर नहीं बनना चाहता. Right? नहीं. But thinking of it, you know, living with mosquitoes. Imagine you became mosquito or an ant. आप कल्पना कीजिए यदि आप कोई मच्छर या वहाँ पर चींटी. Then you will live with all the mosquitoes. फिर आपको वहाँ मच्छरों के साथ रहना पड़ेगा. You fly in a group. आप वहाँ झुंड में उड़ रहे हैं। You have to eat their food. वो ही खाना खाना है। And you know you got to go and live in a small holes. और चींटियाँ जो है छोटे-छोटे वहाँ पर गड्ढे में रहती हैं। Because that is what God became man for. और इसी प्रकार आप समझिए परमेश्वर खुदा छोड़कर मनुष्य बन जाते हैं। This great awesome God. एक महान महान परमेश्वर। Comes and lives with the man of the sinful world. और पापी जगत के मनुष्य के साथ रहता है। Lives in the sinful environment. और वो पापी वहाँ वातावरण में रहता है। It's a dirty environment. खराब, गंदा। His holy, perfect, mighty God. और एक पवित्र, सिद्ध, सामर्थी परमेश्वर। Lives with a dirty environment. और एक खराब, गंदा वातावरण में रहता है। Eat the food of what they are eating. जो खाना खाते हैं, वो खाना खाता है। Sleep with where they are sleeping. सोता है जहाँ वो सोते हैं। And builds relationship with people that he has. और उनके साथ लोगों से रिश्ता जोड़ता है। Why did he do that? क्यों ऐसा उन्होंने किया? You know he did that so that you could become his child. क्यों? क्योंकि आप और मैं उसके बच्चे बन सके. So think about it. How he wanted to connect with us. और इसलिए बात को सोचिए कि कैसे वो चाहते थे कि हमसे जुड़ सके. I love it in verse 18. He said, now he is able to help us in all temptations. और मैं इसलिए 18वें वचन मुझे पसंद है क्योंकि उसमें कहता है अब जो हम परीक्षा में पड़ जाएंगे वो हमारी सहायता परीक्षा में कर सकता है. How many you've been tempted? कितने लोग परीक्षा में पड़ चुके हैं? Come on, all the holy people. Be real. How many of you get really tempted in life? कितने लोग परीक्षा में पढ़ते हैं? And in every temptation, God said, "I am able to help you." और हर एक परीक्षा में परमेश्वर कहता है, मैं तेरी सहायता कर सकता हूँ. Now I was driving the car. I was thinking, Lord, you're so holy, and I'm sure when you get tempted, you must have gone through all kind of temptations. और मैं जब गाड़ी चला रहा था, मैं सोच रहा था, परमेश्वर तू कितना पवित्र है, परंतु जब तू परीक्षा में पड़ा, तो तू सारे परीक्षा में पड़ा होगा. And the Bible says He's able to help me, provide aids. और बाइबल कहती है कि वो हमारी सहायता कर सकता है हमारे लिए सहायता बन सकता है हालेलुया हालेलुया सी व्हेन यू अंडरस्टैंड दिस गॉड ऑफ हेवन बिकमिंग मैन सो दैट ही कैन कनेक्ट एंड हैव रिलेशनशिप विद अस आप ये बात को समझिए परमेश्वर खुदा जो स्वर्ग का है मनुष्य बन जाता है ताकि हमारी सहायता कर सके सो थ्री वेज ही वांट्स आई वांट गिव यू देयर आर मेनी वेज गॉड हेल्प्स बट लेट मी फोकस ऑन थ्री एरियाज ऑफ लाइफ तीन क्षेत्रों में मैं आपको ध्यान केंद्रित करना चाहूंगा बहुत सारे क्षेत्र फर्स्ट ऑफ ऑल जीसस अंडरस्टैंड्स रिलेशनशिप पहली बात यीशु मसीह रिश्ते को समझता है हालेलुया हाउ मेनी हैव हैड रिलेशनशिप्स दैट हैड पेनफुल प्रोसेस
कितने लोग यहां पर जिनके पास रिश्तों ने बहुत ही ज्यादा वहां दर्शाया मार्क चैप्टर 6 देयर इज अमेजिंग स्टोरी अबाउट जीसस एंड हिज फैमिली और मार्क्स जो मरकुस 6वें अध्याय में यीशु की वहां पर कहानी है हाउ मेनी यू नो दैट जीसस हैड ब्रदर्स एंड सिस्टर्स कितने लोग जानते हैं कि यीशु मसीह के पास भाई बहनें थे ही हैड टू सिस्टर्स फोर ब्रदर्स दो बहनें थी और चार भाई थे बिग फैमिली He was the elder brother. और सबसे बड़ा he was the firstborn. और वो पहलौता था. So he had to take responsibility as the elder brother. और पहलौते होने के कारण उसको जिम्मेदारी लेनी थी. How many elder brother in the house? Let me see, any elder brothers in the house? Wow. So we have big responsibilities. तो हमारे कंधों पे बड़ी जिम्मेदारी होती है. And Jesus here is preaching to the crowd of people. और यीशु मसीह वहाँ पर लोगों को प्रचार कर रहे हैं. And his family comes and want to see him. और वहां उनका उसका परिवार आता है और यीशु से मिलना चाहता है and they said and he gets really offended because his family has been making fun of him और यीशु मसीह बहुत ही वहां पर मतलब महसूस करते हैं शर्मिंदगी महसूस करते हैं क्योंकि उसका परिवार उसका मजाक उड़ा रहा था have you ever had families making fun of you आप कभी ऐसे कल्पना की कि परिवार आपका अपना खुद का परिवार मजाक उड़ाए especially if one of your brothers and sisters goes oh no why did he walk in today wrong place और कई ऐसे भाई बहन आपके बोलेंगे यो क्यों आ गया ये सो यू नो जीसस प्रीचिंग टू हिज पीपल द क्राउड देयर और यीशु मसीह वहां पर लोगों को प्रचार कर रहे हैं एंड समबडी सेज योर ब्रदर एंड मम एंड डैड आर हियर टू सी यू और यहां पर आप यीशु मसीह से कहते हैं लोग कि आपका भाई और आपकी माता आपसे मिलने एंड जीसस सेड हु आर दे वो कौन है आई डोंट नो अबाउट देम मैं नहीं जानता वो आई एम ओनली इंटरेस्टेड विद देम और मैं केवल यहां पर रुचि रखता हूं यू नो व्हाई ही सेड वाज बिकॉज़ हिज फैमिली प्रीवियसली वाज मेकिंग फन ऑफ जीसस सेइंग दैट Jesus is mental. और क्यों यीशु मसीह का वो वहाँ पर प्रतिउत्तर था क्योंकि उसके पहले उसका Look परिवार उसका मजाक उड़ा रहा था. Verse 3. तीसरा वचन. They said, "Is he not the carpenter's son of Mary and the brother of James and Josh and Judah and Simon? And are we not his sisters here with us?" So they were offended at him. और क्या ये बड़ाई का पुत्र और मरियम का बेटा और याकूब का भाई यहूदा का और सिमोन का भाई नहीं है सो दे वर सेइंग दे वर ऑफेंडेड बाय द लाइफ ऑफ जीसस और इसलिए उनका उस यीशु मसीह का परिवार उसके जीवन से बहुत ही ज्यादा मतलब शर्मिंदा था सो आई एम थिंकिंग इफ जीसस हैड अ फैमिली थिंक अबाउट इट और यीशु मसीह के पास परिवार था ग्रोइंग अप विद एज अ स्मॉल बॉय और जब छोटा बालक आई एम श्योर हिज ब्रदर्स एंड सिस्टर्स वुड हैव फॉट और मैं विश्वास करता हूं उनके भाई बहन उससे लड़े होंगे Come on, how many of you know the children you fought when you were small? You're in arguments and issues. And I'm sure Jesus growing up, going to kids' church. And I'm sure whenever Jesus, this is my imagination. Okay, listen. I'm just thinking that Jesus may have said, well, you know, you guys, you don't listen to me, look at me. I'm going to do something for you now. And you probably go to the pool and you begin to walk in the pool. Come on, let's go. चल रहे हैं यू प्रोबब्ली वॉक इन द पूल एंड आई से कम ऑन यू गाइस कैन आल्सो वॉक और वो कहते होंगे तुम भी आ जाओ अपने भाइयों बहनों से एंड देन व्हेन द ब्रदर स्टार्ट ट्राई वॉकिंग और जब भाई वो चलने लगेंगे दे गो इनसाइड द वाटर और वो डूबने लग जाते होंगे गॉट यू सी आई गॉट यू गॉट यू आई एम श्योर दैट ही मस्ट हैव मेड अ लॉट ऑफ फन विद दिस गाइस आई डोंट नो दिस इज इमेजिनेशन आई मीन ये कल्पना है मैं जो कर रहा हूं वन ऑफ द थिंग इज दैट जीसस हैड अमेजिंग रिलेशनशिप विद हिज फैमिली यीशु मसीह का एक महान रिश्ता था अपने परिवार के साथ ही लव्ड हिज फैमिली वो अपने परिवार से प्यार करता था एंड ही अंडरस्टूड व्हाट इट वाज टू बी विद ब्रदर्स एंड सिस्टर्स वो ये बात को समझ गया था कि भाई बहनों के साथ कैसा रहना है एंड इवन व्हेन द ब्रदर्स वेर ऑफेंडेड एंड एंग्री हाउ ही हैंडल दैट और जब उसके भाई उससे गुस्सा थे क्रोधित थे कैसे उनके साथ रहना वो भी जानते थे वो सो ही अंडरस्टैंड्स अस व्हेन वी गो थ्रू दैट इन लाइफ और इसलिए यीशु मसीह हमें भी समझते हैं जब हम उन चीजों से गुजरते हैं आमेन आमेन ही हैड अंडरस्टूड फ्रेंडशिप और वो दोस्ती को जानता था यीशु रिमेंबर ही हैड लाजरस अ क्लोज फ्रेंड और लाजरस जो उनका एक प्रिय मित्र था यू गो एंड रीड गॉस्पेल ऑफ जॉन द 11th चैप्टर यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका 11वें अध्याय को अगर पढ़ेंगे मेरी मार्था दिस होल फैमिली वाज वेरी क्लोज विद जीसस मार्था मरियम का पूरा परिवार लाजरस का परिवार बहुत ही करीब था यीशु के एंड व्हेन हिज ब्रदर डाइड दे प्रोबब्ली गॉट वेरी अपसेट विद जीसस और जब उनका भाई खत्म हो गया मर गया तो वो बहुत ही क्रोधित दुखित हो गए यीशु से बट जीसस अंडरस्टूड देयर पेन एंड ही बिगन टू क्राई विद देम परंतु यीशु मसीह ने उनका दर्द समझे उन्होंने और उनके साथ रोने लगे व्हाट आई वांट टू टेल यू टुडे इज दैट गॉड अंडरस्टैंड्स आवर फीलिंग्स एंड आवर पेन मैं आपको बताना चाहता हूं परमेश्वर आपके दर्द और आपके भावनाओं को समझता है हाउ मेनी हैव यू नो लॉट ऑफ पीपल डोंट नो जीसस वर्कड ही वर्कड फॉर 30 इयर्स
और बहुत सारे लोग ये बात नहीं जानते यीशु मसीह ने 30 साल तक काम किया. He was a carpenter. वो बड़ा ही था. Imagine working a carpenter's hand who must have lot of hard skin. और एक बड़ाई का जो वो जब काम करते होंगे उनकी चमड़ी बहुत ही सख्त हो गई. He must have to pick up heavy load and carry. There's no machines. और बहुत सारा उनको वजन उठा कर क्योंकि उस समय मशीन नहीं थी. Use all kind of different tools to build furniture. और अलग प्रकार के औजार वहाँ पर इस्तेमाल करते होंगे ताकि वो बना सके कुर्सियाँ. So Jesus understood that work was very important. यीशु मसीह ये बात को समझते थे कि काम बहुत ही महत्वपूर्ण है. He probably went with his because it was father son's business. क्योंकि वो जो बड़ाई का उनका व्यवसाय था उनके बाप का वो व्यवसाय था. And probably father and son, you know, they had their own company and people would cheat them. और वो पिता और पुत्र उनका वो व्यवसाय था और लोग उन्हें धोखा भी देते तो होंगे. Have you ever been cheated by others? कई बार आपको धोखा दिया गया है लोगों ने आपको धोखा दिया है. Especially the Christian people who are. It's okay to be cheated by a non-Christian, but how about Christians who call themselves? दूसरों लोग आपको धोखा दे दे कोई बात नहीं, मगर तो कोई मसीह ने आपको धोखा दिया है. You know how would he felt that when and Jesus went through all of those kind of things. और यीशु मसीह वो सारी बातों से होकर गुजरे. Why I'm telling you this because I want to understand Jesus understands how you feel when your friends betray you. मैं आपको क्यों ये बातें बता रहा हूँ क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर कैसा महसूस करता है जब आपके दोस्त आपको धोखा देते हैं. How your boss treats you. आपका मालिक आपसे कैसे बर्ताव करता है. I'm sure his father must be a very tough businessman. और मैं विश्वास करता हूँ यीशु मसीह के पिता वहाँ पर एक मजबूत व्यवसाय करता होंगे. Okay, so Jesus understands how important work is. और यीशु मसीह समझता है कि कितना महत्वपूर्ण काम है जीवन में. And how he labored and worked hard. कितना उन्होंने परिश्रम किया और कठिन मेहनत की. His ministry was only for 3 years. उनकी सेवकाई केवल 3 साल की थी, 3.5 साल. But he labored for 30 years. परंतु उन्होंने परिश्रम 30 साल तक किया. Why was he doing that? वो क्यों कर रहे थे? Because he was a provider for his family. क्योंकि वहाँ पर अपने परिवार के लिए वहाँ पर जरूरत करता था. Some Bible scholars believe that his father died in the last year of his age when he was 31. और कई विद्वान ये विश्वास करते हैं कि उनके पिता का मृत्यु जब यीशु मसीह लगभग 31 साल के थे. Because when you read the Gospels, you'll find that in Gospel of John, you see that you know he was alone in the cross, hanging, and Joseph is not there. और जब यहोना के सुसमाचार में आप पढ़ते हैं यीशु मसीह क्रूस पर अकेले लटके हुए थे, उनका पिता यूसुफ नहीं था वहाँ पर. And Jesus saying to John that he's your mother and this is your son. और यीशु मसीह यूहन्ना से कह रहे हैं कि ये तेरी माँ है और अपने माँ से कह रहे हैं ये तेरा बेटा है. Because you only do that as if you have lost your husband. ये आप तभी करते हैं जब आप अपने पिता को खो देते हैं या एक पत्नी अपने पति को खो देती है. So Jesus understood the responsibility of taking care of his mother. और यीशु मसीह उस जिम्मेदारी को समझ रहे थे कि अपने माता का कैसे वो ख्याल रखेंगे. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So, Hallelujah. Jesus understands what you and I go through. और यीशु मसीह ये बात को समझता है कि आप और मैं किस चीजों से गुजरते हैं, ये बात को वो समझते हैं. Here's the third thing I want to understand. तीसरी बात मैं Jesus understands my pain. यीशु मसीह मेरे दर्द को समझता है. Especially emotional pains. खासकर भावना and physical pains. और शारीरिक दर्द को. If you read book of Isaiah 53 chapter. यदि आप यशया नबी की पुस्तक उसके 53 अध्याय को पढ़ेंगे. Verse 3 says. और तीसरा वचन कहता है. He was despised and rejected. और वो तिरस्कृत किया गया. Have you ever been despised by others? क्या कई बार आपको लोग नकार देते हैं? How do you feel when people despise you? कैसा लगता है जब लोग नकार देते हैं आपको? Or reject you? कि जब आपका तिरस्कार करते हैं. Rejected by others. दूसरों के द्वारा तिरस्कृत किए हुए. They don't include you in your group. वो अपने झुंड में आपको नहीं आने देते. They unfriend you in a Facebook. Facebook में आपसे दोस्ती तोड़ देते. How do you feel when you are people disconnect you? और कैसा लगता है जब लोग आपसे ताल्लुक तोड़ देते हैं? Look at he says a man of sorrow. और यहाँ पर लिखा है एक दुख का मनुष्य. Acquainted with the deepest grief. और सबसे महान दर्द से वहाँ पर उसके पास था. People turned their back to him. और लोगों ने अपना पीठ मोड़ लिया उनके तरफ. Have you ever had friends or people in your life, you know, you were close one day and then they turned back and they don't want to talk to you?
Hello? Jesus understood all of those things. Yeshu Masih un sari baaton ko samjha. Hallelujah. Hallelujah. I love this passage because it's amazing. And he goes on to say how he carried our sorrow. He carried all that. He did all that so that you could be free from those things. Aur aage likhta hai ki unhone sara dard peeda sab utha liya taki mere aur aapke liye. Hallelujah. Hallelujah. Look at, he went through physical pain. आप ये देखिए कि वो शारीरिक दर्द से होकर गुजरे. How he was bruised. कैसे उन्होंने मारा गया. He was in hands were pierced. और उनके जो हाथ थे वो किलों से गाड़े गए थे. He took straps and he took a lot of crown and he took through all this pain for us. और कोड़ों से मारा गया, कांटों का मुकुट पहना गया. क्यों हमारे लिए उन्होंने सारा दर्द वहाँ पर सहा. So he understood what physical pain was. और इसलिए वो जानते हैं इस बात को कि शारीरिक दर्द क्या होती है. You know, one of the challenges today is most Christians don't like pain. और आज जो चुनौती ये है कि बहुत सारे मसीह दर्द. Not only that, as a human nature, we don't like pain. और ये भी नहीं, एक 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 मनुष्य की जो स्वभाव है वो नहीं चाहती दर्द से होकर गुजरे. Some people don't like injections. कई लोग को इंजेक्शन पसंद नहीं है. Just give me tablets is better. I don't want to take injections. मुझे वहाँ पर दवाई दे दो, मैं ले लूँगी, परंतु टैबलेट इंजेक्शन नहीं चाहिए. You know why? Because we don't like pain in body. क्योंकि हम नहीं चाहते कि हमारे शरीर को दर्द पहुँचे. But God. परंतु परमेश्वर pain for you and me. आपके लिए और मेरे लिए उस दर्द को उन्होंने सहा. So he understands when you are in pain. तो ये बात को वो समझता है कि जब आप और मैं वो दर्द से गुजरते हैं. When he lost his father, जब उन्होंने अपने पिता को खोया, he understood what it means to lose a father. वो समझा कि ये क्या मायने रखता है कि एक बेटा अपने बाप को खो देता है. Rejection by others. वो जान गया कि दूसरों के द्वारा तिरस्कृत होना क्या बात है. He understood when people mocked at him. वो ये बात को जान गया कि जब लोगों ने उनका ठट्टा उड़ाया. When they wrote bad things about him on the wall, on the cross. और जब उनके बारे में वो उस क्रूस पर गलत बातें लिखी. As a joke, they said, "King of Jews." Making mockery of him. एक एक मजाक उड़ाने के तरीके में ये है यहूदियों का राजा. All of that he did so that he can connect with you. सब चीज उन्होंने किया क्योंकि आपसे वो जुड़ सके. So this Christmas season. ये Christmas के मौके पर. I want you to understand the human side of Jesus. और मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ यीशु मसीह का मनुष्य का तरीका. The Son of God became the Son of Man. पिता का परमेश्वर का पुत्र मनुष्य का पुत्र बन गया. So that the sons of man can become the sons of God. ताकि मनुष्य के पुत्र वहाँ पर खुदा के पुत्र बन सके. Hallelujah. Hallelujah. Today we can have him as our father because of he becoming as a son. आज हमारे पास वो खुदा हमारे वो पिता है क्योंकि उनके उनका बेटा हमारे लिए मनुष्य बन गया. Hallelujah. Hallelujah. And that is why we need to be grateful to God. इसलिए हमें परमेश्वर की तरफ बहुत ही धन्यवादित होना चाहिए. We must love him with more passion than ever. हमें उनसे और भी ज्यादा उमंग से प्यार करना चाहिए. Because how much he did for us. क्योंकि उन्होंने हमारे लिए बहुत किया. You know, turn to the book of 6th chapter of Hebrews. और इब्रानियों की पुस्तक उसका छठवें अध्याय में. Look at the last verse. आखिरी वचन में क्या कहता है हम देखेंगे. Talks about how he is right now as a human being in the heaven. आज वो एक मनुष्य के तौर पे वो स्वर्ग में है. Do you know Jesus had a body like you and me? आपको पता है यीशु मसीह के पास वही शरीर था जो आपके और मेरे Just पास है. Just the flesh and the blood. केवल मांस और लहू था. And because he had that. क्योंकि वो उनके पास था. He understands us. वो हमें समझते हैं. He knows our loneliness. वो हमारे अकेलेपन को जानते हैं. When our father, mother, brothers, everybody leaves us. जब हमारे माता पिता भाई बहन सब छोड़ देते हैं. He understands everything about our situation. वो हमारे सारी परिस्थितियों को समझता है. And now he is in heaven. और आज वो स्वर्ग में हैं. Look at it, what he's doing. आप देखिए क्या कर रहे हैं वो. The sixth chapter. Where NLT translation? Read in NLT translation. Keep NLT makes it easier for everybody to hear. Jesus has already gone in there for us. This is he going to heaven. यीशु मसीह हमारे लिए वहाँ चले गए हैं. And he has become our eternal high priest in the order of Melchizedek. और अब हमारे लिए वहाँ पर अनंत काल के महान याजक मलकीज़दक के समान बन गए हैं. Hallelujah. He has become what? A high priest. वो क्या बन गए? एक महान याजक बन चुके हैं. Who is Jesus? कौन है यीशु? He is what? A high priest. High priest. Who is he?
High priest. But he's not just high priest. He is eternally high priest. और वो high केवल महान याजक नहीं है परंतु अनंत काल के लिए महान याजक. Hallelujah. Hallelujah. Come on, church. Hallelujah. Hallelujah. We have a God who's become a man. और एक ऐसा खुदा है जो मनुष्य बन गया. That man who is now become a high priest. और वो मनुष्य अब महान याजक बन चुका है. And not just a high priest. अब केवल महान याजक नहीं. But eternity forever. परंतु अनंत काल के लिए महान याजक. Interceding for you. आपके लिए और मेरे लिए दुआ कर रहे हैं. Praying for you. आपके लिए और मेरे लिए. Standing in your gap. और वहाँ पर जगह में खड़े हैं. Supporting you when you're failing. आपके और मेरे लिए वहाँ पर सपोर्ट कर रहे हैं. Lifting you when you're discouraged. और वहाँ उत्साहित कर रहे हैं जब आप निराश हो. Speaking to you, say, "Come on, you can do it." और आपको कह रहे हैं तुम कर सकते हो. That's a God we have. और ऐसा खुदा हमारे पास है. So may you get in love with Jesus again. और आप यीशु मसीह के साथ एक दोबारा प्रेम में पड़ जाए इस क्रिसमस के समय में. The God who cries to the Father. और जो खुदा रोता है पिता के सामने. You know, whenever the Bible says when we do wrong. और बाइबल कहती है जब हम गलत करते हैं. When we make mistake, when we the wages of sin is death. और कहते हैं कि जो पाप की मजदूरी मृत्यु है. Or when the death wants to come to you. जब मौत आपके ऊपर आने और जब वहां पर मृत्यु आपके निकट आ जाती है. Jesus intercedes. और यीशु वहां पर रोते हैं. Or when sickness comes. और जब बीमारियां आती है. When pain comes. और जब दर्द आता when है. When problems comes. और जब समस्याएं आती है. Jesus intercedes. और यीशु वहां पर he वहां says, Father, पर और कहता है पिता. Have mercy on so and so. इन पर दया कर. Father, पिता. I paid the price for them. मैंने वो दाम चुकाया. Please forgive them for their mess up. इनको माफ कर दीजिए. They are fallen ones. और जो इन खेल But I'm going to help them again. और गिर चुके हैं मैं I'm going to encourage them again. और फिर से मैं I will send my word to them. और मैं अपने वचन को भेजूंगा. I will encourage them. और मैं उनसे उत्साहित करूंगा. I will pray for them. और मैं उनके लिए प्रार्थना करूंगा. And I will say, you can do it, son. और कहूंगा कि तुम कर सकते हो. Daughter, you can see. और बेटी तुम कर सकती हो. And you encourage them. और मैं उत्साहित करूंगा. That's the God we have. Hallelujah. ऐसा खुदा हमारे पास है. Hallelujah. Hallelujah. He's not a God who's distant from us. और ऐसा खुदा नहीं है जो दूर से देखता है. Who just doesn't hate us when we do wrong. और एक घृणा नहीं करता जब हम गलत करते हैं. But he's there to lift us up. और आके हमें उठाता है ऐसा खुदा. Carries us in his bosom. अपने गोद में उठा लेता है. Washes us with his blood. अपने लहू से धो देता है. And embraces us with his arms. और फिर से गले लगा लेता है. What a loving God we कितना have. कितना प्रेमी परमेश्वर है. Hallelujah. Hallelujah. I don't know, my friend, you should love him more. We should thank him more. Because we have awesome Father. क्योंकि हमारे पास एक महान awesome God. एक महान परमेश्वर. Who loves us. जो हमसे प्यार करता है. Unconditionally. और कोई शर्तें के बगैर. Beside of what I feel. और कोई जो मैं अच्छा महसूस करता हूँ. Even when I feel guilty. और जब मैं पाप भी महसूस करता हूँ. See when you feel guilty. जब आप दोष को महसूस करते हैं. When you feel down. जब आप नीचा महसूस करते हैं. The devil is the one who's accusing you. और शैतान वहां है जो आपके पर दोष लगा रहा है. You know what Jesus is saying? आपको पता है यीशु क्या कह रहा है? He said, I'm so glad my son is in my house today. मैं बहुत ही खुश हूँ मेरा बच्चा यहाँ He's come to my presence. वो मेरे उपस्थिति में. My daughter has come to me. और मेरी बेटी मेरे पास I'm going to take him in my arms. और मैं उसे अपने गोद में ले लूंगा. That's the God we have. वैसा परमेश्वर की हम सेवा करते हैं. Oh, we need to praise him for who he is. उसका धन्यवाद दे आज. Let's all stand together. आइए अपने जगह में खड़े हो जाएं.